आंटी आंटी, क्या आपके पास आग बुझाने का सामान और गाड़ी है? हाँ चिंकी, ये लो। थैंक यू आंटी। अरे आंटी आंटी, आप मुझे डॉक्टर का बॉक्स और ये एम्बुलेंस दे दो। अच्छा चिंकी, ठीक है, तू भी ले। थैंक यू आंटी, अब मैं चलता हूँ। अरे आंटी आंटी, मुझे भी पुलिस की हथकड़ी और गाड़ी चाहिए। लेकिन उससे पहले तुम तुम्हारी मम्मा से प्यार करते हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कमेंट में आई लव मम्मा लिख दो। ये लो वीर। थैंक यू आंटी। अरे वाह, मुझे मेरी गाड़ी मिल